घने जंगल में एक नन्हा हाथी रहता था। उसका नाम था मोटू। मोटू बहुत प्यारा था, लेकिन थोड़ा उदास रहता था क्योंकि वह बाकी जानवरों से बड़ा और अलग दिखता था। जब भी मोटू खेलने जाता, बंदर कहते, तुम बहुत भारी हो। खरगोश बोलता, तुम हमारे साथ दौड़ नहीं सकते। मोटू चुपचाप एक पेड़ के नीचे बैठ जाता और सोचता, क्या मैं किसी काम का नहीं हूँ। एक दिन जंगल में जोर की बारिश हुई। नदी उफान पर आ गई। उसी समय नन्हा खरगोश नदी के किनारे फिसल गया और तेज बहाव में फंस गया। सभी जानवर डर गए। कोई भी नदी में जाने की हिम्मत नहीं कर पाया। मोटू ने यह देखा और बिना डरे नदी की ओर बढ़ गया। उसने अपनी लंबी सूंड आगे बढ़ाई और खरगोश को कसकर पकड़ लिया। थोड़ी मेहनत के बाद मोटू ने खरगोश को सुरक्षित बाहर निकाल लिया। खरगोश रोते हुए बोला, मोटू, तुमने मेरी जान बचा ली। अब सभी जानवरों को अपनी गलती का एहसास हुआ। बंदर ने कहा, हमने तुम्हें गलत समझा। शेर ने गर्व से कहा, तुम जंगल के सच्चे हीरो हो। उस दिन के बाद मोटू कभी अकेला नहीं रहा। सभी जानवर उसके दोस्त बन गए और मोटू समझ गया कि हर किसी की अपनी खासियत होती है।